وَحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُ قَوْلِي. اچھا جی، ان پاپولر ایسیز جو ہیں اس میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں بیکن کا پرو سٹائل کیسا تھا. نارملی یہ ساری یونیورسٹیز میں ہی یہ کوسچن آتا ہے اور یہ بڑا کامن سا کوسچن ہے کہ بیکن کا پرو سٹائل. اس دفعہ بھی جو 2019 کا پاس پیپر آیا پنجاب یونیورسٹی کا، اس میں بھی بیکن کا پرو سٹائل ہے آیا. بٹ رینڈ رسل از دا موسٹ پروفیلک رائٹر آف دا 20th سینچری. ہی از ون آف دا گریٹسٹ ماسٹرز آف انگلش پروز. He has revolutionized not only the subject matter but also the mode of expression. He has in him a happy blend of a great philosopher and a great writer. Although he is not a literary writer in the true sense, yet his work impresses us greatly because of its literary qualities. Beshak uska jo literary, مطلب وہ ایک لٹریری رائٹر نہیں ہے، لیکن اس کا جو کام ہے وہ ہمیں بہت زیادہ امپریس کرتا ہے. کیوں؟ کیونکہ اس کی بیکاز آف اٹس لٹریری کوالٹیز. ہز ورکس آر مینلی ڈیووٹڈ ٹو دا پرابلمز آف فلسفی، ایتھکس، مورالٹی، پیس، پالیٹکس، اکنامک اینڈ سوشیولوجی. دا فرسٹ سیلینٹ فیچر آف رسل کرو اسٹائل از اٹس لوسیڈیٹی. لوسیڈیٹی کسے کہتے ہیں؟ ٹرسنس آف ایکسپریشن کو ڈائریکٹ بات کر دینا، بغیر تمہید کے بات کر دینا. لوسیڈیٹی، ڈائریکٹنیس. ہی رائٹس ہز ایسے ڈائریکٹ، سمپل اینڈ کلیئر. لوسیڈیٹی کہتے ہیں ڈائریکٹ، سمپل اور کلیئر میتھڈ کو. ٹھیک ہے، مطلب بہت زیادہ وضاحتوں کے ساتھ بات نہیں کرنا. بلکہ بیکن کی ذرا زیادہ لوسیڈیٹی تھوڑی زیادہ تھی، کیونکہ وہ کچھ سینٹینسز کے اندر، بلکہ ایک سینٹینس میں اپنی بات پوری کر دیتا تھا. لیکن لوسیڈیٹی ہم نے رسل کے پرو اسٹائل میں بھی لکھی ہے. دا سبجیکٹ میں بھی ویری ڈفرینٹ، but his manner of expression is so lucid that even a layman can understand him without any special difficulty. Even in such essays as philosophy and politics or philosophy of a layman, he is extremely clear. He opines that complexity of expression leads to ambiguity which affects the aim of the writer. Ab is question ko mold Islamia University ke jo اسٹوڈینٹس ہیں وہ کس طرح سے کریں گے. ان کے ہیں جو ایسیز، وہ ہیں ان ایسیز کا میرے ذہن سے نام نکل گیا. اب بیٹا آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ فلسفی اینڈ پالیٹکس، یعنی کہ ان کے جو ان پاپولر ایسیز کی بات ہو رہی ہے نا، آپ کے وہ جو آپ نے کل مجھے نام بتایا تھا نا، آپ ان ایسیز میں سے کوئی سے دو ایسیز کے نام یہاں پہ ان دو ایسیز کے نکال کے ان کو ایڈ کر دیجئے گا تو آپ کا وہ والا آنسر بن جائے گا. ہی از ایکسٹریملی کلیئر. ہی اپائنز دیٹ، کیونکہ ان ایسیز میں بھی تقریباً یہی باتیں ہیں جو اس نے یہاں پہ لکھی. ہی اپائنز دیٹ کمپلیکسٹی آف ایکسپریشن لیڈس ٹو ایمبیگوئٹی وچ افیکٹ دا ایم آف اے رائٹر. رسلز ایم واز ٹو کریٹ اے پبلک اوپینین ٹو ریوارڈ دا ایول ڈیزائنز آف ڈاگمیٹک in political, social and economic spheres. So he presents his ideas with brilliant clarity. A critic has remarked, in Russell the verbal faculty is preserved and cultivated. ki ye jo Russell mein ye jo verbal faculty hai ye preserved hai aur cultivated hai. Second characteristics of Russell's style is the unity of thought. Russell ka jo second characteristics hai uske اسٹائل کا، اس کی یونٹی آف تھاٹ ہے. اسٹرکٹ میتھمیٹیکل ڈسپلن ٹاٹ ہم دا پرنسپل آف یونٹی آف تھاٹ. کیونکہ یہ ایک میتھمیٹیشینس بھی تھا. ان فیکٹ آئی واز آلسو اے میتھ اسٹوڈنٹ ٹل بی اے. ٹھیک ہے، جنرل سائنس سبجیکٹس ہی پڑھے ہیں، میتھس ہی پڑھا ہے میں نے. تو میتھس آپ کو جو ہے نا ایک ڈسپلن سکھاتا ہے، یونٹی آف تھاٹ سکھاتا ہے، آپ کو کیلکولیٹڈ لائف بتاتا ہے کہ آپ نے لائف کو کس طرح سے ایک کیلکولیٹڈ فارم میں اور آرگنائز فارم میں آپ نے اس کو گزارنا ہے. ہی اسٹارٹس ریزننگ فرام اے ویل افارمڈ بیسک اسمپشن اینڈ دین پروسیڈ اسٹیپ بائی اسٹیپ ٹو دا لاجیکل کنکلوژن آف ہز آرگیومنٹ. وہ جو ہے ایک ویل افارمڈ بیسک اسمپشن اور پھر پروسیڈ کرتی ہے اسٹیپ بائی اسٹیپ. کلاس میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ رسل ایم واز ٹو کریٹ اے پبلک اوپینین ٹو دا ڈیوارڈ ایول ڈیزائن آف ڈاگمیٹک اینڈ پولیٹیکل سوشل اینڈ اکنامک اسپیئر. سو ہی پریزنٹ ہز آئیڈیا ود بریلینٹ کلیئرٹی. ا کریٹک ہیز ریمارکڈ، ان رسل دا وربل فیکلٹی از پریزروڈ اینڈ کلٹیویٹڈ. وہ کہتا ہے کہ اس کی وہ جو وربل فیکلٹی ہے نا، وہ اس کی پریزرو ہے اور کلٹیویٹڈ ہے رسل میں.
The second character जो sorry unity of thought था यहाँ तक मान लिए थे sorry. He starts reasoning from a well-formed basic assumption and then proceeds step by step to the logical conclusion of his argument. Hence the sentence may be long but main link of thought is not broken anywhere. अब जो है वो देखें कल हमने एक ऐसे पढ़ा था फंक्शन ऑफ अ टीचर पे. अब वो वहां पे अगर आप उसको थोड़ा सा जहन में रखें तो वो रीजनिंग करता है एक वेल अफर्म्ड बेसिक असम्पशन से और फिर वो प्रोसीड करता स्टेप बाय स्टेप एक लॉजिकल कंक्लूजन ऑफ हिज आर्गुमेंट पे. ठीक है जरा उस ऐसे को अपने जहन में रखें कि उसने किस तरीके से. मैंने कहा ना बेकन में तो बहुत ही टर्स एक स्टाइल था उसका कि जी वो एक सेंटेंस में बात करता था या चंद सेंटेंसेस के अंदर बात करता था. लेकिन ये जो है एक लॉजिक और रीजंस पे और कुछ अजम्पशंस पे बात करता और फिर उन लॉजिक की और रीजंस को स्टेप बाय स्टेप वो डिफाइन करता है. हेंस द सेंटेंस मे बी लॉन्ग. तो सेंटेंस हो सकता है कि लॉन्ग होता है बट मेन थिंग ऑफ थॉट इज नॉट ब्रोकन एनीवेयर नो पार्ट. और लेकिन इसके जो बरक्स हमने बेकन में देखा था उसके सेंटेंस छोटे थे ठीक है शॉर्ट थे विटी थे लेकिन वो ब्रेक हो जाते थे जगह जगह से एक सोच से वो दूसरी सोच में फौरन से डाइवर्ट हो जाता था. तो ये डिफरेंस है बिटवीन बेकन एंड स्विफ्ट. नो पार्ट ऑफ सेंटेंस सिंटेक्स इज लूज. सिंटेक्स कहते हैं सेंटेंस फॉर्मेशन को. ठीक है आपका जो सेंटेंस की फॉर्मेशन हुई होती है ना वो सिंटेक्स कहीं से लूज नहीं होता था. कंसीडरिंग द फॉलोइंग सेंटेंस फ्रॉम आइडियाज दैट हैव मैनकाइंड. ठीक है ये आज हमने पढ़ना है. पीपल हु आर विगरस एंड ब्यूटीफुल सॉरी ब्रूटल ऑफन फाइंड वॉर एंजॉयबल. वो लोग जो विगरस भी होते हैं ब्रूटल जालिमाना कुछ लोगों की होती है ना. अच्छा उन लोगों के पास भी बैठ जाए ना तो वो अजीब बातें ही करते हैं. वो कहते हैं बस जी ऐसे कर दो तो वैसे कर दो तो ये हो जाना. इवन अब वो देखें वो पाकिस्तान इंडिया का मैच चल रहा होता है और वो उसके बाद यूट्यूब पे व्हाट्सएप पे आना शुरू हो जाता है जैसे किसी ने टीवी तोड़ दिया किसी ने कुछ कर दिया किसी ने क्रिकेटर्स को गालियां देना शुरू कर दिया. तो वो लोग जो विगरस होते हैं और ब्रूटल होते हैं वो अक्सर वॉर को एंजॉयबल समझते हैं प्रोवाइडेड दैट इट इज अ विक्टोरियस वॉर. और उनके जहन में यही होता है कि शायद ये कोई विक्टोरियस वॉर है एंड देयर इज नॉट मच इंटरफेरेंस विद आवर रेप एंड प्लंडर. थर्डली रसल यूजेस द वर्ड विद ग्रेटेस्ट पॉसिबल इकोनॉमी. रसल जो है वो वर्ड्स यूज करता है ग्रेटेस्ट पॉसिबल इकोनॉमी की और अवॉइड करता है एम्प्टी मीनिंगलेस रिटोरिक. ये जो रिटोरिक क्वेश्चनिंग होती है रिपीटेड क्वेश्चनिंग होती है वो उसको थोड़ा सा अवॉइड करता है. साइंटिफिक आउटलुक कंपेल हिम टू अवॉइड एम्बिगुइटी. एम्बिगुइटी कहते हैं कंफ्यूजन को. एक सेंटेंस के जब डिफरेंट मीनिंग्स आते हैं मोस्टली जब हम पोइट्री पढ़ते हैं उसमें एम्बिगुइटी देखी जाती है. दैट इज अ लिटरेरी टर्म. इसको अंडरलाइन करें और ये आज आपका लिटरेरी टर्म है. इसकी आपने डेफिनेशन अपने नोट्स में लिखनी है. तो एम्बिगुअस चीज होती है कि एक बात के कई मीनिंग्स निकल रहे होते हैं. समटाइम्स हम कंफ्यूज हो जाते हैं इसका ये मीनिंग है कि इसका वो मीनिंग है. देयर आर सम सेंटेंसेस व्हिच कैन बी यूज्ड एज प्रोवर्ब. एक्सट्रीम्स होप आर बोर्न फ्रॉम एक्सट्रीम मिजरी. ये जो एक्सट्रीम होप्स होती है ना ये एक्सट्रीम मिजरी से प्रोड्यूस होती है. फॉर एग्जाम्पल एक कोई भी इंसान है वो बहुत गरीब फैमिली में पैदा हुआ है बहुत गरीब फैमिली है तो क्योंकि एक्सट्रीम मिजरी है तो उसकी एक्सट्रीम होप क्या होगी कि मैं किसी तरीके से किसी भी तरीके से डायरेक्ट मैं कोई रिच बन जाऊं. ठीक है तो फाइनली वो हर गुजरती हुई गाड़ी को भी ऑब्जर्व करेगा वो हर बड़े घर की बिल्डिंग को भी देखेगा वो हर बड़े घर के सामने से जब गुजरेगा गेट खुला होगा तो उन लोगों को देखें बेटा आदत होती है घरों के अंदर झांकने की. वो एक्चुअली वो आपको नहीं देख रहे होते वो देख रहे होते कितनी बड़ी बिल्डिंग है कितनी बड़ी ये है. तो वो होप क्रिएट कर रहे होते हैं अपने जहन में कि शायद हमारा भी कभी इतना बड़ा घर हो. एंड टू कंकर फियर इज द बिगिनिंग ऑफ विजडम. और अगर आप अपने फियर से को ओवरकम कर जाते हैं अपने फियर को ओवरकम कर जाते हैं उनको हरा देते हैं उनसे जीत जाते हैं तो इट मीन्स कि अब बिगिनिंग ऑफ द विजडम आपकी स्टार्ट हुई है. अब आपकी हिकमत की जिंदगी स्टार्ट होना शुरू हुई है. ठीक है मोमिन के बारे में कुरान मजीद में क्या कहा गया है. ईमान वालों को ना खौफ होगा और ना गम होगा. जितना ईमान ज्यादा होगा ना आपका
आप अपने फियर पे कॉन्कर ओवरकम करते ही चले जाएंगे, और जिस दिन आपके फियर्स खत्म हो गए ना, यकीन करें यू विल बी अ पर्सन फुल ऑफ विजडम एंड कॉन्फिडेंस। कॉन्फिडेंस कभी भी कंफ्यूजन से नहीं आता, आप लाखों डिग्रियां पढ़ लें, लेकिन अगर आपके अंदर फियर्स है ना, यू कैन नेवर एवर स्पीक एनीथिंग विद कॉन्फिडेंस। ठीक है, तो जब आप ओवरकम करते हैं ना फियर्स को, फिर ही आपकी जबान बोलती है और एक कॉन्फिडेंट जबान बोलती है, और फिर आपके अंदर से कुछ वर्ड्स निकलते हैं जो फुल ऑफ विजडम होते हैं। सो एट फर्स्ट टू डू एनीथिंग, जस्ट इन फियर्स को कंकर करें। द थिंग इज दैट नेवर एवर थिंक अबाउट योर फ्यूचर, लिव योर प्रेजेंट। ठीक है, अपने प्रेजेंट को जिए, फ्यूचर के बारे में कम से कम ऐसे हो जाएगा वैसे हो जाएगा, पता नहीं मैं फेल हो जाऊंगी, फलाने ने कहा था, मुझे भी कह दिया था किसी ने कि एमए इंग्लिश लिटरेचर प्राइवेट कर रही हो, मजाक समझा हुआ है, सब प्लीज के लिए तैयार हो जाओ। ठीक है, और ये उस उस्ताद ने मुझे कहा था जिसका 25 साल का एक्सपीरियंस था। ठीक है, और वो मुझे उन्होंने मुझे ये कहा था कि जी दो बच्चों के साथ एमए इंग्लिश लिटरेचर पंजाब यूनिवर्सिटी से। मैं घर गई हूँ, मैंने उनकी बातें जरूर सुनी थी, मैं घर गई हूँ और मैंने अल्लाह ताला के सामने जो सजदों पे सजदे करना शुरू किए, मैंने कहा अल्लाह ताला जी अगर ये मुश्किल आना मुझे ये चीज चाहिए, मुझे हर हाल में चाहिए। अब मुझे इसमें अट्रैक्शन नजर आ रही है जिसमें सप्लीज बढ़ी आती है। ठीक है, और अल्लाह ने दिया। क्यों? क्योंकि मैंने उस फियर को नहीं पाला जो उस 25 साल एक्सपीरियंस टीचर ने मुझे कहा था कि तुम एमए इंग्लिश लिटरेचर नहीं कर सकते। ठीक है, और वो भी घर बैठ के विदाउट ट्यूशन, खाली एनकेएम पढ़ के। ठीक है, उन्होंने मुझे कहा था तुमने एमए इंग्लिश लिटरेचर को मजाक समझा हुआ, और यकीन जाने मैंने मजाक मजाक में किया था, मैंने पढ़ के ऐसे पेपर दे दिए थे, मैंने कहा हो गया ठीक है नहीं तो अल्लाह मालिक। लेकिन मैंने वो फियरफुल तरीके से, मतलब ये कि मैं फेल हो जाऊंगी, मतलब मैं कभी कभी रो पड़ती थी घर में, तो मेरे अब्बू घर आते थे तो वो मुझे कहा करते थे कि बेटा जी क्यों रो रही हो, तो मैं टॉपर थी अपने स्कूल में, हमेशा ही टॉप करना, तो मुझे बस ये फिक्र होती थी कहीं मैं सेकंड ना आ जाऊं, कहीं थर्ड ना आ जाऊं, ऐसा ना हो मेरी पोजीशन, तो मैं तो इसलिए रो रही होती थी, फियर था ना, डर था। तो मेरे अब्बू कहते थे बेटा फिर क्या हो गया, ज्यादा से ज्यादा फेल हो जाएगी यार, सारी दुनिया फेल होती है, मेरी भी बड़ी सफलता। अब वो अपनी स्टोरी शुरू हो जाते थे, यार मैं बड़ी दफा फेल हुआ, मैं तो नहीं रोता था। तो दैट इज द थिंग के जस्ट ओवरकम योर फियर्स। जब आप ओवरकम कर जाते हैं तो फिर आप जीना सीखते हैं। ठीक है, वो मेरी एक स्टूडेंट कहती होती है, बड़ी उसकी कोट है, वो कहती है कि जो डर गया वो मरा तो नहीं लेकिन वो जी भी नहीं सका। हम कहते हैं ना जो डर गया वो मर गया, जो डर गया वो मरा तो नहीं लेकिन वो जी भी नहीं सका। ठीक है, इसलिए अपने फियर्स को जो है ना पहले आप देखें, वहां पे पॉइंट आउट करें कि मैंने अपने फियर्स को कैसे ओवरकम करना। एंड इट इज नाउ मैन दैट इज मैन्स वर्स्ट एनिमी, और अब ये मैन ही है जो मैन का वर्स्ट एनिमी है। हम अपने दुश्मन खुद ही होते हैं, हम अपने दोस्त भी खुद ही होते हैं। Fourthly, his sentences are pregnant with thoughts like those of Bacon. Russell has one advantage over Bacon, the latter calls his essays dispersed meditations. But Russell's essays are well-knit and systematic. देखें बेटा, आ रहा compare and contrast, इस paragraph को tick mark कर लें अपने notes के अंदर कि ये compare and contrast है, अगर compare and contrast आता है तो you have to write this. He is extremely conscious of his style and does not let the sentence jeopard. तो वो यहाँ पे O double F लिखा हुआ है, single left कर दिया. Of his style and does not let the sentence jeopardize the fluency of thought, of his thoughts flow steadily and rhythmically through the median of this expression. Fifthly, almost all his writing bears the high seriousness of his subject. He does not write with personal or emotional effects. There are neither jewel phrase in his style nor sentences which could provide aesthetic pleasure. Russell's style is intellectually brilliant. He is one of the greatest harmonists of 20th century who does not take human problems lightly. His supreme intellectual outlook, broad-mindedness, objective and personal attitude toward human problems make him a great serious writer. उसका ये जो supreme intellectual outlook है ना, ये broad करता mindedness, ऑब्जेक्टिव को, और इम्पर्सनल एटीट्यूड जो हमारे ह्यूमन
प्रॉब्लम्स की तरफ है, उसको वो ग्रेट सीरियस राइटर के तौर पे लिया जाता है, उसके इम्पर्सनल जो सॉरी उसकी जो सुप्रीम इंटेलेक्चुअल आउटलुक है वो ब्रॉड करती है माइंडेडनेस ऑब्जेक्टिव को, और उसका इम्पर्सनल एटीट्यूड जो है मतलब ब्रॉड करती है उसके इम्पर्सनल एटीट्यूड को टुवर्ड ह्यूमन प्रॉब्लम, जिसकी वजह से वो एक ग्रेट सीरियस राइटर बनता है। उसकी ये क्वालिटीज हैं जो उसको ग्रेट सीरियस राइटर बनाती हैं। वी सफर नॉट ओनली इवल्स दैट एक्चुअली बीफॉल अस, ठीक है, हम इवल की वजह से जो हमारे साथ बुरा हो जाता है उसकी वजह से हम बीफॉल नहीं होते, किसी दूसरे ने हमारे साथ बुरा किया ना उसकी वजह से हम बीफॉल नहीं होते, सॉरी टू से वो हम उसकी वजह से किसी दूसरे की वजह से नहीं गिरते, बट ऑल दोज दैट आवर इंटेलेक्ट टेल्स अस वी हैव रीजन टू फियर, लेकिन वो जो हमारी इंटेलेक्ट ने हमें बताया होता है ना तो वो हमारे पास एक रीजन होती है टू फियर। एक्चुअली होता क्या है, जब भी हमारे साथ कुछ बुरा होता है हम कहते हैं फलाने की वजह से ऐसा हुआ। देखिए बेटा, कोई भी इंसान आपके साथ जरूर बुरा करता है, ये मैं मानती हूँ, लेकिन उसके बाद जो आप इतना सोच सोच के अपने आप को हलकान करते हैं, अपनी एनर्जीज वेस्ट करते हैं, क्या उसमें भी उसका कसूर है? आपकी सोचों पे तो आपका अपना इख्तियार है ना, तो बस दरगुजर करें, छोड़ दें, भूल जाएं, एट अ टाइम जस्ट फॉरगेट अबाउट इट। एक चीज हमेशा याद रखिएगा, अपनी सोचों में से उस चीज को निकाल दें जो आपको दुख देती है, ठीक है, हर चीज जो आपको आगे नहीं जाने देती उसको अपनी सोचों से निकालें, नहीं तो आप आगे नहीं जा सकेंगे। आपके अंदर बहुत ज्यादा क्रिएटिविटी भी है, आप बहुत इंटेलिजेंट है, आप बहुत जीनियस है, लेकिन आपकी वो सोच आपको आगे जाने नहीं देगी। सो किल दैट थॉट जो कि आपको आगे जाने से रोकती है, ठीक है। तो जैसे फॉर एग्जाम्पल आपका जो मोबाइल है, मैं स्टूडेंट्स को एक एग्जाम्पल देती हूँ, मैं कहती हूँ ये जो मोबाइल अगर उसकी मेमोरी जो है वो फुल हो जाती है तो फिर वो हैंग हो जाता है। आप उसको डेली क्या करते हैं, स्कैन करते हैं, ठीक है, उसकी डेली की मेमोरी रिमूव होती है। जब तक वो मेमोरी रिमूव नहीं होती आपका मोबाइल हेल्ड होता रहता है, ठीक है। इसी तरीके से इंसान का भी फंक्शन उस वक्त हेल्ड हो जाता है, बेशक बहुत महंगा मोबाइल है लेकिन अगर उसकी मेमोरी फुल हो जाती है तो वो हेल्ड होना शुरू हो जाता है। इसी तरह हम जब तक अपनी डेली की मेमोरी डिलीट नहीं करेंगे ना, हमारा भी मोबाइल, हमारी भी बॉडी हेल्ड हो जाएगी, हम कुछ नहीं कर सकेंगे। सो ट्राई टू अवॉइड दीज थॉट्स एंड ट्राई टू डिलीट दीज थॉट्स जो कि आपको आगे जाने से आपके मोबाइल को हेल्ड कर देते। सिकली डिस्पाइट हिज सीरियसनेस रसल स्टाइलस ह्यूमरस विटी एंड गे, his writing indicates the follies of mankind, his humor is not repulsive or disgusting like Sid, but optimistic and full of hope, his humor is not pure fun or frolic but moralizing, he says the nuns perceive the divinity as a peeping tom whose omnipotence can enable him to peep through the bathroom wall can be filled with a bath robes, ठीक है। अब वो कहता है ये जो नंस होती हैं, नंस आपको पता है ना, ये चौसर में आपने कैंटरबरी टेल्स के अंदर पढ़ा था, ठीक है, नंस जो होती हैं, तो वो जो नंस होती हैं वो परसीव तो करती हैं डिविनिटी को कैसे, एक एज अ पीपिंग टॉम, टॉम जो कि एक सुराख में से देख रहा है, टॉम यहाँ पे वो वाला टॉम है जो कि बच्चा है, ठीक है, इसको कैपिटल में कर लीजिए, whose combined omnipotence, जिसकी combined omnipotence जो है उसको enable तो करती है कि वो peep through bathroom wall देखे, यानी कि एक जो nun होती है वो उसको नहीं allow होता ना कि वो दुनिया की तरफ देख सके, लेकिन वो क्या करती है, वो peep करती है through bathroom wall, यानी कि वो चर्च की wall के दूसरी तरफ देखना चाहती है, but can be filled with the bathrobe, लेकिन क्योंकि उसने कपड़े जो है बाथरोब्स पहने होते हैं, यानी कि चर्च वाला चोगा पहना हुआ होता है, इसलिए वो बाहर नहीं देख सकती। उसके कहने का मतलब ये है कि पीपल बिल्ड वॉल्स इंस्टेड ऑफ ब्रिजेस, पीपल बिल्ड वॉल्स, लिख लें बेटा ये कोट है, पीपल बिल्ड वॉल्स इंस्टेड ऑफ ब्रिजेस, लोग जो है ना अपने गिर्द वॉल्स बना देते हैं जिनका ब्रिज कोई नहीं होता, यानी कि बाहर जाने का रास्ता कोई नहीं होता। हम लोगों ने डिफरेंट भेस बदले हुए होते हैं, अंदर से हम आम इंसान ही होते हैं, ठीक है। तो हिज ह्यूमर इज ऑल्सो आयरोनिकल, आयरनी इज द प्रिंसिपल इंस्ट्रूमेंट ऑफ हिज स्टाइल,
He ironies the so-called modern-minded people. He says the belief that fashion should dominate opinion has great advantage. वो कहता है कि ये जो fashion जो के dominate करता है opinion को उसका एक great advantage होना चाहिए. It makes thought unnecessary and put the highest intelligence within the reach of everyone. Seventhly, Russell also used analogies to lend sublimity to his prose and to make his style scholarly. The quotations from Bible, Romans, and Greek writers and other sources are harmoniously woven into texture of his thought. Analogies कहते हैं analogies किसी दूसरी किताब में से कुछ reference ले लेना, कोई story है उसको ले लेना, किसी की तरफ direct कर देना, तो इसको कहते हैं. और वो ये एनालॉजीज कहाँ से लेता है? बाइबल से भी लेता है, रोमन से भी लेता है, और ग्रीक राइटर से भी लेता है, और उनको हार्मोनियसली वोवन करता है, बाइंड करता है. रसल मैनिपुलेट्स दीज अल्यूजंस टू मेक हिज आयरोनिकल ऑनस्लॉट मोर इफेक्टिव. मैनिपुलेट करना कहते हैं बात को अपने अंदाज में ढाल लेना. ठीक है कि अगर हम किसी का माइंड मैनिपुलेट करते हैं, जैसे जो मोटिवेशनल स्पीकर्स होते हैं वो एक्चुअली हमारा माइंड मैनिपुलेट कर देते हैं, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ हमें ले आते हैं. यानी कि ये दिस इज कॉल्ड द मैनिपुलेशन. इसी तरह कुछ ऐसे लीडर्स होते हैं जो कि आपको नेगेटिविटी की तरफ ले जाते हैं, आपका माइंड मैनिपुलेट करके आपको कहाँ से कहाँ ले जाते हैं. उनके बयानात ही ऐसे होते हैं कि इंसान जज्बाती हो जाता है. इट मीन्स कि यू आर मैनिपुलेटेड. बेटा ये जो अल्फाज होते हैं ना, इनका असर होता है, अल्फाज का असर होता है, और जो चीज हम देखते हैं उसका भी असर होता है. ठीक है, और हमारे माइंड्स मैनिपुलेट होते हैं. इसलिए अच्छे लोगों को सुना करें, अच्छी चीज देखा करें, क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं और ये सुन रहे हैं ना, ये आपके किरदार का हिस्सा बनता है इनडायरेक्टली. बेशक आपको वो टीवी पे मॉडल, आप उसको सो इख्तलाफ हो के वो बेहया है, जो भी है, सारा कुछ है, लेकिन इनडायरेक्टली यू विल बी लाइक दैट वन डे. और जो आपके साथ आपकी बच्ची बैठी है, आपकी बेटी बैठी है, या आपका बेटा बैठा है, जब वो जवान होगा तो वो वैसा ही बन जाएगा. हालांकि आप उसको बता रहे हैं बेटा ये गलत है, लेकिन आप दिखाओ उसको गलत ही रहे, तो वो गलत चीज जो वो ऑब्जर्व कर रहा है वो वैसा ही बन जाएगा. और आप भी किसी हद तक उसको देखेंगे, अच्छा यार बड़ी प्यारी लग रही थी, थोड़ा सा मैं भी ऐसे करूँ. ठीक है, तो आज की दुनिया में जी फिर फाइनली क्या होता है, वो इवल आपके ऊपर हावी होना शुरू हो जाता है. ठीक है, क्योंकि आप इवल देखते रहते हैं, आप फिर आती हो जाते हैं, फिर आपको बुराई बुराई नहीं लगती. ठीक है, फिर आपको बुराई बुराई नहीं लगती. और ये जो है ईमान की मतलब खत्म होने की निशानी है. Eighthly, Russell was a profound thinker. His style is chiefly governing by his sense of reason. He never grew poetic like Milton. His chief concern is to convey his ideas to his readers. That's why his poet prose style exhibits his balanced personality. He writes charged prose, and this is his rationalistic approach to life. Ninthly, although Russell's generally style of writing is precise, exact, and simple, yet he can write highly ornate and effective. But he uses this art only to emphasize his point. He does not make his rhetoric pompous and exaggerated. He is up to the point and very subtle. He says, whenever you can perceive in your mind not an external material object, whatever you perceive is in your mind. Beta, hum jo perceive karte hain na, wo hamare apne mind mein hote hain. That is just like that ki agar aapne glasses pehne hue red color ke to aapko har cheez red nazar aayegi. Aapne glasses pehne blue color ke to aapka blue. जिंदगी को डिग्री नहीं बदलती, जिंदगी को आपका गुमान बदलता है. इसको कहते हैं गुमान. ठीक है, जिंदगी आपके गुमान, आपका जैसा गुमान होगा ना आपकी लाइफ वैसी गुजरेगी. समझ आई बात? तो बजाय इसके कि हम जस्ट नॉलेज फॉर नॉलेज सेक के ऊपर जो है मेहनत करें, क्यों ना हम अपना गुमान ही चेंज करें. अगर मेरा गुमान है ना कि मुझे घर बैठे बैठे रिस्क आएगा तो आएगा, अगर एक मर्द का ये गुमान है कि मैं अभी इतना अफोर्ड नहीं कर सकता कि मैं शादी करूं, लेकिन मेरी बीवी आएगी और मेरी वो अपना रिस्क लेके आएगी, तो ऐसा ही होगा. यकीन जाने ऐसा होगा. क्यों? क्योंकि ईमान पे जिंदगी गुजरती है. और मैंने ऐसा होते हुए देखा भी है. मैं अपनी आई विटनेस मैं एक बंदे को ये देख के भी आई, वो कहाँ से कहाँ पहुंच गया सिर्फ एक शादी कर.
हालांकि ऐसा नहीं था कि उसकी बीवी कोई बहुत अमीर घर से ताल्लुक रखती, ऐसा भी नहीं, बट ही सेड कि मैं आज जो कुछ भी हूँ मेरी बीवी मेरी जिंदगी में आई है और मेरी किस्मत बदल गई। बाज़ औक़ात औलाद ऐसी आ जाती है बंदे की किस्मत बदल जाती है, ठीक है। तो दीज आर द थिंग्स कि हर इंसान अपना रिस्क लेके आता है और हम लोग अपने गुमान की बजाय ना हम लॉजिक्स और रीजंस में पड़ जाते हैं जिसकी वजह से हम मार खाते हैं और हम हर वक्त लॉजिक और रीजनिंग ढूंढ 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 के अपने आप को हलकान कर लेते हैं जिसका कोई फायदा कोई नहीं, ठीक है। ईमान ये है, फेथ आपको ये कहता है कि अल्लाह है, वो नजर नहीं आता लेकिन है, ठीक है। और लॉजिक कहती है कि जो अल्लाह नजर ही नहीं आता आप उसकी कैसे इबादत कर, ये लॉजिक है ना भाई, जो चीज हमें नहीं नजर आ रही हम कैसे उसकी इबादत कर रहे हैं। लॉजिक और रीजन तो ये कहती है, अक्ल तो ये चीज मानती कोई नहीं है, ये तो ईमान दिल मानता है कि नहीं यार अल्लाह है और हम उसको मानते हैं। तो व्हाट इज दिस, दैट इज ये हमारा गुमान है, ठीक है, अपने गुमान। और इसी तरह अगर किसी के बारे में मेरा गुमान बुरा है ना तो वो मुझे बुरा ही लगेगा, सारी उम्र के लिए बुरा लगेगा, और किसी के बारे में गुमान अच्छा है तो अच्छा ही रहेगा, ठीक है। टेंथली, रसल डज नॉट यूज मेटाफर्स एंड सिमिलीज फ्रीक्वेंटली, वो मेटाफर्स और सिमिलीज फ्रीक्वेंटली यूज नहीं करता। अच्छा, मेटाफर्स और सिमिलीज ना मैं जब आपको पोइट्री पढ़ाऊंगी ना मैं आपको वहां पे एग्जाम्पल्स के साथ बताऊंगी कि व्हाट इज मेटाफर एंड व्हाट इज सिमिली। टू हिम दे आर द मैटर ऑफ नेसेसिटी, दे आर टू बी यूज्ड ओनली व्हेन देयर इज अ डायर नेसेसिटी ऑफ यूजिंग देम, हाउएवर देयर इज एन एग्जाम्पल, but ideas and principles that do harm clocks for evil passions. Thus Russell Crowe's style is lucid and it's illuminated by constant flashes of irony and satire. The precision and clarity which Russell Crowe's style possesses is very rare in the whole bulk of English prose. Ralph Koeman admires him. I was transfixed by the clarity, precision and warmth work on sense like ozone after storm. शोमैन, मैंने सॉरी स्कोमैन पढ़ दिया था इसको शायद, शोमैन दैट इज, शोमैन एडवाइज हिम, वो कहता है कि आई वाज ट्रांसफिक्स्ड बाय द क्लैरिटी, मैं ट्रांसफिक्स हो गया उसकी क्लैरिटी उसकी प्रिसीजन और उसकी वॉन्ट वर्क्स को देख के ऑन सेंस, उसके वॉन्ट वर्क मेरी सेंस पे ऐसे काम किए जैसे ओजोन लेयर जो है आफ्टर स्टॉर्म काम करती है। ओजोन लेयर क्या करती है, तमाम बुराइयों को, तमाम जो जो लाइक जितना भी जर्म्स हैं और ये सारी चीजें हमें बचा लेती है ना वो हार्मफुल इफेक्ट से। तो वो कहता है कि उसके ये जो एसेज हैं वो मेरे जहन पे इस तरह से वर्क किए ऑन माय सेंस, जैसे इतने क्लैरिटी से उसके मतलब एसेज की क्लैरिटी प्रिसीजन और वॉन्ट वर्क्स जो हैं वो मेरी सेंसेस पे ऐसे उन्होंने काम किया जैसे ओजोन स्ट्रॉम के बाद काम करता। स्ट्रॉम से क्या होता है, सब कुछ डिस्ट्रक्ट हो जाता है, हमारा माइंड जब डिस्ट्रक्ट हो जाता है तो उसके कहने का मतलब है जब मैंने रसल के एसेज और उसका वर्क्स उसके मैंने देखे तो वो सारे ऐसे हो गए जैसे आफ्टर ओजोन का फंक्शन है आफ्टर स्टॉर्म, यानी कि हर चीज फिर ऑर्गेनाइज हो गई। टू सम अप, रसल इज वन ऑफ द ग्रेट प्रोज राइटर्स ऑफ प्रीसीडिंग सेंचुरी हु रोट ऑन ऑलमोस्ट ऑल काइंड्स ऑफ वेरीड सब्जेक्ट्स with great force and confidence. The unity of his thoughts goes hand in hand with unity of his time. So unity jo hai uski thoughts ki wo goes hand in hand with unity of, matlab unity of thought or unity of style dono saath saath uske chal rahe hain.